आज हम आपको एक ऐसे औषधीय पौधे के विषय में बताने जा रहे हैं जो आपके कफ रोग के लिए काफ़ी लाभकारी है। इससे पहले आप जान लें, अगर आप जड़ी बूटी का प्रयोग किसी भी बीमारी में कर रहे हैं तो आपको इन जड़ी बूटियों पर विश्वास करना जरूरी है। इस पौधे को जो आप देख रहे हैं, यह पौधा कंटकारी के नाम से जाना जाता है। आम बोलचाल की भाषा में इसे रेंगनी भी कहा जाता है। यह पौधा पूरे कांटों से भरा होता है। पूरे भारत में पाया जाने वाला यह पौधा है। अगर आपको कफ या खांसी की समस्या है तो इसके पंचांग का काढ़ा बनाकर इसका सेवन करें। यहाँ जान लें, पौधे के पत्ते, फूल, फल, तना और जड़ को पंचांग कहा जाता है। इसकी मात्रा का निर्धारण कैसे करें? 3 से 4 ग्राम के पंचांग को 400 ग्राम पानी में पकाएं। जब लगभग 100 ग्राम की मात्रा बच जाए तो चाय के रूप में इसका सेवन करें। इसका सेवन हमेशा खाली पेट करें। अगर आपको परेशानी अधिक है तो इसका सेवन 2 टाइम कर सकते हैं। हो सके तो स्वयं को स्वस्थ रखने के लिए योग प्राणायाम अवश्य करें।